ये जानवर आखिर किस स्टाइल में उबासी लेते हैं? सबसे पहले पेलिकट, जो इंसानों को भी खाने की कोशिश करता रहता है। वो उबासी लेते वक्त अपना मुंह ऐसे खोलता है मानो आज इंसान को ही खाकर मानेगा। नेक्स्ट क्यूट सी बिल्ली। उबासी लेते वक्त क्यूट तो बिल्कुल नहीं लगती, ये तो देखकर पता चल गया होगा। वहीं गोरिल्ला जब भी योनिंग के लिए मुंह खोलता है तो देखो कितना खतरनाक दिखता है। फाइनली सबका प्यारा हैमस्टर उस वक्त बिल्कुल एक मॉन्स्टर की तरह लगता है जब वो उबासी लेता है।